name? Golgappa. Goal. Oh, kebab. हाँ, Golgappa. Do you want to try? Yes. Let's try. 这是你知道什么吗 Sugar candy.？Sugar candy. Yeah. Yeah. Good. Oh yes, very right. 这个 Yes, 呢 masala. masala， ये मसला है。不是这么吃的，啊，不是吗？不是这么吃，一张开胃。我一口我吃完。क्या चीज़ है आपके पास? शकरकंदी है, गोलगप्पे गोलगप्पे तो दिखाएं, इनको समझ नहीं आ रही गोलगप्पे होते हैं। 这个啊，东西，这个是圆的，然后里面加水，里面加水，然后是我知道。मुंह में पाट गया वाला हिसाब। This is मुंह में पाट गया। What's name? गोलगप्पा। गोल। Oh, kebab. हाँ, गोलगप्पा। Do you want to try? Yes. Let's try. अच्छा जी, गोलगप्पे के स्टॉल पे आए हैं, इन्होंने ट्राई नहीं किए हुए, बनाते हैं बनवाते हैं, फिर बना के दीजिएगा। तो इनको ट्राई करवाते हैं, इनसे पूछते हैं जी इनका टेस्ट कैसा है। हमने तो किया हुआ है, आज का जो रिव्यू है वो ये करवाएंगी हमें, टेस्ट टेस्ट बाजारी का, ठीक है। इसकी प्रिपरेशन निखान चलिए। जैसे स्वादा श्वे थांग थोड़ा बहुत थोड़ा देना है, ज़्यादा ना हो क्या। अच्छा जी, 就是多点啊，一起吃嘛。वो कह रहे हैं ठीक है, खा लेते हैं, ला लो प्लेट। 我哎，你可以吗？那个。 ओके। अच्छा जी, वो कह रही हैं जी साथ में खाते हैं, थोड़े से ज़्यादा बनवाते हैं, तो मेरा ख्याल है 1 दर्जन करा लें, हाफ दर्जन के 2 दर्जन ज़्यादा खाने। और ठीक 2 दर्जन करा रहे हैं, फिर हम भी टेस्ट करते हैं, इनसे भी टेस्ट कराते हैं। सिर्फ चनों वाले बनाने? मुझे चने वाले अच्छे लगते हैं। नहीं, आधे वो करा लेना, ठीक है, मिक्स कर देना, आधे वो भी कर देना। एक भरी दर्जन है ये 150 की। पात दियो चने पहले जिन्हें मर्जी आप पाओ। जिन्हें मर्जी की तुसी आप पात ज़्यादा चने नहीं पाया तो फिर पार जाएगा। इन्होंने तो किन्ने के खा लेंगे, 2 खा लेंगे, खाने तो ऐसी हैं। किन्ने 2 दर्जन कर लेना, तो एक दर्जन कर दे, एक दूजे पूरे बैठो बस। 4 डाल बना दें। 2 बार 多少人？ 阿鲁，红薯还是阿鲁？土豆还是红薯？ स्वीट पोटैटो红薯红薯。不是土豆，好大个啊 नहीं चाहिए। ！Very big size。 हाँ, very big size है। ये长吗？नहीं, वो नहीं है, करना 在中国有里面是红色的。 对，也有黄色的，还有紫色的、粉色紫色的，对。小的这么小也有。而且只有白色的。masala。你的放这里吧，这个这个不是你的宝宝。我也要吃啊，不能浪费粮食。一会儿先。这是红薯。这是你知道什么吗 Sugar candy。 ？Sugar candy。 Yeah. Good. Very right。这个呢 masala。 masala， ये मसला है जी। अच्छा，尝一下，然后尝一下。上面的配料要放。小放啊，小放会辣。Is it spicy? 对 OK。 ，spicy 还有盐吧，是不是？加入好了。还有盐。还有盐，还有辣。尝一下是。哪一个牙签？你 understand？ 对，看。 thank you。你们吃。你吃，然后告诉我有什么不一样的。 masala。还蛮甜的，很甜啊。很甜。So 而且 sweet，so sweet。软软的，很好吃。 Because it's sugar candy。Yeah。 我以为白色不甜，但是白色很甜，嘞，很甜。非常甜。那个 masala 的什么味道？ masala 我有点盐，还有辣椒吧。चटनी लाई। हाँ, चटनी थोड़ी सी लगाएं। अच्छा जी, बहुत अच्छा। ये देखें, शुगर कंदी है, पाकिस्तान लाहौर में स्ट्रीट फूड के तौर पे ये लेते हैं, तो टेस्ट करते हैं। नो डाउट मीठा है शुगर कंदी, कुछ होती है मीठी नहीं होती, उसको ऊपर से चटनियाँ डाल के खाने होती हैं। अच्छा, ये चटनी आई है अभी हमारे पास इसके साथ। हाँ,对，调料，这个是它的调料，就这么沾一下，沾一下啊。中国吃个红薯就直接吃，不会放这些乱。但是咱们这里的他们口味很重。口味很重，他们喜欢放这放那放这。वो कह रहे हैं चाइना में हम सिर्फ इसको ऐसे ही खाते हैं, उसका जो नेचुरल टेस्ट है उसको ही रखते हैं। यहाँ पे मसाले फोक के उसमें चटनियाँ पा के वो सारा सिस्टम करते हैं, तो हम ऐसे नहीं खाते। 酸甜酸甜的。酸甜，ये खट्टा मीठा है, ये有另外一种味道。另外一种味道。 उसका टेस्ट डिफरेंट, बहुत डिफरेंट हो जाता है इससे खा के उससे खा के।还蛮好吃的。मैं भी ट्राई करता हूँ इसके साथ, चटनी के साथ।
酸甜酸甜的。ये देखिए जी गोलगप्पे और जी गोलगप्पे आ गए हमारे What is this? गप्पा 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 叫什么了？ गोलगप्पा। गोलगप्पा 哦，गप्पा。 गोलगप्पा पानी पूरी za Indo ये जचेगा Indo ये जचेगा它叫 पानी पूरी 在这里是 गोलगप्पा 这个茶是这样喝吗？是但是我们是这样喝哦，不是这样的吗？是不是？不是拿勺子。这个有点酸酸的，酸酸汤好像是酸汤哦。酸汤酱啊，酸酸的。 try 可为什么这个要放这个酸奶是吗？不一样的口味。不一样的味道对不一样的口味吃一下。这个是怎么吃怎么吃啊？放里面吗？放里面那你没有勺子，有这个勺子啊？那我们不是这么的放你看哦是这样啊一起啊हाँ से खाओ ना看 इसको। 这样啊，这样放。तो 这个呢？这个呢？这个不放吗？这个你要吃甜的你就放你要这这么酸的是这个。不是这么吃的啊，不是吗？不是这么吃一张开嘴我一口我吃完。我这么淑女怎么能这样吃呢？你这么，哦，这么大一个什么？对呀蛮好吃的，好吃吗还可以。 खट्टा है? नहीं खट्टा पानी इतना खट्टा 我 नहीं 尝一下这个有酸奶的，这个还有里面有什么？酸奶的还有洋葱什么的啊？ ये इसमें जी फलियां हैं 是这个叫什么？ आलू चने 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 हाँ, आलू है चने हैं प्याज है और फलियां हैं इसमें 然后这个是要放甜的是吗？ और इसके अंदर हम फुल्कियाँ भी हैं। फुल्कियाँ वही उसको फलियाँ 这个 कहते 有 हैं 酸奶。 धनिया वगैरह डाल के इसमें थोड़ी सी मीठी चटनी不要这么多放不要放这么多这么一点点然后而已。再加这个啊，就这样还要这样？你在巴基斯坦 do as the Romans do Yes. yes 那我们然后这个穿大概本来我很斯文的，这样 yes like this अच्छा जी ये देखें जी एक पूरा सारा गोलगप्पा है इसको हम दबाएंगे अपने देसी तरीके से ये जी 我们 पानी 吃这个酸甜苦辣什么味道都有，还蛮好吃。哎，这个好吃。 उनको ये ज़्यादा पसंद है इसमें सारे फ्लेवर्स हैं Okay. सॉल्टी स्वीट सावर एंड बिटरनेस भी है थोड़ी सी पता नहीं वो किस चीज़ की है शायद ये इसका मेरा ख्याल टमाटर जो है ना वो पुराने हैं वो थोड़ा सा टेस्ट दे रहे हैं मीठा तो सच 吃了今晚上不用吃晚饭了。 बाद एक आज का पूरा दिन खाना स्किप हो जाना है नहीं. 我感觉这个酱会 अभी 很 तो 好 बहुत 吃 कुछ 哎。 है. 还要放这个吗？ हाँ还要放你吃吃。 देखें सीखे है ना सिखा दिया. सिखा दिया चले जी अब ट्राई करते हैं सारे खाते हैं इसको ख़त्म करते हैं फिर मिलते हैं आपसे अच्छा जी मसाला इन्होंने डाल दिए हमने यहाँ पे लिबर्टी में ट्राई किए हैं गोलगप्पे आप ज़रूर आएँ एक दफ़ा ट्राई करें यहाँ पे怎么样如果很好，给别人可以吃饱说来这里，吃可以吃饱哎，真的，一碟可以吃饱啊。 तो ये पानी रह गया थोड़ा सा पीते हैं फिर आपसे इजाज़त लेते हैं 不一样的味道。 मज़ा आया लगा लगा. मज़ेदार हाँ हलक में लगा है क्योंकि आखिर में ये मसाला रह गया ना ये मैं पीऊँगा तो लगेगा फिर मुझे ऊपर से पानी पीना पड़ेगा इसलिए चलें जी मज़ा आया इंशाल्लाह कुछ और ट्राई करते हैं फिर 玛莎拉里面。 हाँ मसाला हाँ तो मसाला ओके 好， ये यहाँ पे आए या इनके पास 150 की प्लेट है तो प्लेट में 12 होते हैं शायद 多少钱一碟呢？ एक दर्जन होते हैं वन 这是 डजन 多少钱一碟150 ？150一碟。 12个那个小的12个तो ज़रूर ट्राई करें मुझे तो ठीक लगे अब लड़कियों का टेस्ट गोलगप्पे के लिए डिफरेंट होता है 刚才 लड़कों का 两碟 टेस्ट 是12个吗？两12个碟，两碟12个。不是2碟24个24个那就是一300，一盘里有300卢比， 300卢比多少人民币啊？10块钱吧。